हेलो फ्रेंड, ये हीरो की एच एफ डिलेक्स है। और इसके अंदर दिक्कत आ रही है। किक के अंदर क्या दिक्कत आ रही है, मतलब किक के अंदर दिक्कत नहीं आ रही, लेकिन एक साउंड आ रहा है बाइक स्टार्ट करते हैं तब। बाइक में चलते चलते अचानक ये साउंड आने लग गया। तो स्टार्ट करके बताता हूँ मैं क्या साउंड है वो। ये देखो, इसके अंदर किक के अंदर क्या, जैसे किक फ्री रहती है वैसे साउंड आ रहा है। एक बार मैं माइक लगा के दिखा देता हूँ। बाइक स्टार्ट होती है और ये ऐसे साउंड आता है इसके अंदर। बाइक स्टार्ट होती है ऐसे साउंड आता है इसके अंदर। बाइक चलाते हैं तब ये साउंड ज़्यादा आता है। तो इसके लिए मैं क्लच कवर खोलूँगा और देखते हैं, देखिए क्या दिक्कत है। तो वीडियो में बने रहे। उसके लिए मेरे को इसका क्लच कवर किक किक को बाहर निकालना पड़ेगा, क्लच केबल को बाहर निकालना पड़ेगा और ऑयल गेज को खोलना होगा। उसके बाद में देखते हैं इसके अंदर क्या दिक्कत है। तो वीडियो बने रहे। सारे बोल्टों को यूज़ कर लिए मैंने। तो अभी इन बोल्टों को बाहर निकाल लेता हूँ मैं। उसके बाद में क्लच कवर खोल के देख लेते हैं एक बार, क्योंकि इसकी स्प्रिंग के या तो स्प्रिंग यूज़ हो गई या फिर कुछ स्प्रिंग के अंदर फंस गया इसके अंदर। तो देखते हैं। क्लच कवर गया फुटरेस के हट रहा था, इस वजह से ये दो 17 mm के नट है। तो इनको यूज़ कर रहा हूँ मैं, यूज़ करके ले रहा हूँ। क्योंकि ये देखो, ये डायरेक्ट टच होता है तो इससे क्लच कवर क्या बाहर नहीं निकल पाता। तो क्लच कवर खोल दिया मैंने। और इसके अंदर दिक्कत क्या है अभी देखो, एक सेकंड, ये देखो, ये इसके अंदर बोल्ट खुल के फंस गया। और ये बोल्ट किसका है? ऑयल पंप का बोल्ट है। ये देखो, ये जो ऑयल पंप का बोल्ट है, एक सेकंड, ये देखो, ये वाला बोल्ट खुल के और यहाँ फंस गया। इसकी वजह से क्या, जो किक है जो क्या वापस पूरी आ नहीं पा रही, पूरी आ नहीं पा रही।
मैं बताता हूँ। ये देखो, ये देखो, ये बोल्ट गया, इसके अंदर फंस गया। ये गया खुल के और इसके अंदर फंस गया एक। अभी क्या मैंने किक लगा दी, किक से क्या अब ये पूरा प्रॉपर तरीके से अभी क्या टाइट फंस रखा है, इस वजह से क्या निकल नहीं रहा है। तो किक इस वजह से क्या आवाज़ कर रही, पूरी जा नहीं पाती है, तो किक आवाज़ करती रहती है। ये देख, ये रहा, ये देखो, ये बोल्ट क्या यहाँ लगा रहता है, इसके अंदर लगा हुआ रहता है। तो ये ऑयल पंप का बोल्ट गया खुल के और उसके अंदर फंस गया। तो ये दिक्कत थी इसके अंदर, यही दिक्कत थी इसके अंदर। अब जैसे क्या किक लगाते हैं, तो किक लगाने के बाद में क्या ये हिस्सा क्या ऊपर होता है इसका, ये हिस्सा ऐसे ऊपर होता है, ये हिस्सा ऊपर होता है। अब ये क्या इस जगह रह जाता है, तो फिर किक क्या आवाज़ करती रहती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू। ये सारे नट लगा दिए मैंने, ये देखो, ये नट भी लगा दिया, ये भी टाइट कर दिया इन सभी को। तो इस वजह से दिक्कत आई।